أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا صدق الله العظيم. ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد. دنیا میں کس قدر احترام کے قابل ہیں لوگ دنیا میں کس قدر احترام کے قابل ہیں لوگ میں سبھی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد. محترم سامعین کرام, حاضرین مسجد اور ایمانی بھائیوں, اس سے پہلے قرآن مجید کی اسی آیت کی تلاوت کی گئی تھی جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی اطاعت کے بعد والدین کے ساتھ احسان کرنے کا حکم دیا تھا. یہ سورہ بنی اسرائیل کی آیت ہے, اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ, کہ تمہارے رب نے فرض کیا ہے کہ تم صرف اور صرف اسی کی عبادت کرو. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, اور والدین کے ساتھ نیکی کے ساتھ پیش آؤ. والدین کہتے ہیں جن کے ذریعے سے ہم دنیا میں آئے ہیں, یعنی ہماری ماں اور ہمارا باپ, یعنی ہماری امی جان اور ہمارے ابو جان. اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما, آگے اللہ تبارک و تعالیٰ اور وضاحت کر رہا ہے, اتنی زیادہ وضاحت شاید کسی چیز کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے کی ہو. والدین کا مقام اور مرتبہ, یعنی ہمارے والدین, ہماری ماں اور ہمارے باپ کو جس کو ہم نے آج تک سمجھا ہی نہیں, اس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ بالکل صاف صاف اور نقی تلی بات کر رہا ہے. اور یہ کہہ رہا ہے اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما, اگر تمہارے سامنے ان میں سے کوئی ایک یا دونوں بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جائیں. ہم لوگ بوڑھا اس کو کہتے ہیں جس کے سر کے بال سفید ہو جائیں, داڑھی کے بال سفید ہو جائیں یا پھر بھوے سفید ہو جائیں, اسے ہم بوڑھا کہتے ہیں. جبکہ ہر ایک انسان جانتا ہے بڑھاپا ایک بیماری ہے. بیماری کا مطلب یہ ہے کہ اب یہ کچھ کر نہیں سکتے, ان کا کام ہے صرف لیٹے رہنا, یہاں تک کہ اپنی گندگی کو بھی صاف نہیں کر سکتے, یہاں تک کہ اگر بات بھی کرنی ہوتی تو زبان نہیں ہلتی ہے, صرف اشاروں سے گفتگو کر فرماتے ہیں. یہی فرما رہے اللہ تبارک و تعالیٰ اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما, اگر ان میں سے کوئی ایک یا دونوں بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جائیں. فلا تقل لہما اف, فلا تقل لہما اف, تو ان کو اف بھی مت کرنا. یہ قرآن مجید کا ایک چھوٹا سا جملہ ہے, اگر اس سے بڑی اور کوئی بات ہوتی, ہمارا معاملہ تو یہ ہے میاں ہم اف تو نہیں کرتے بلکہ ہم جواب دے دیا کرتے ہیں اپنے والدین کو, اپنی ماں کو اور اپنے باپ کو, چاہے وہ جوانی کے عالم میں ہو یا پھر ان کے بڑھاپے میں ہو, ہم صاف صاف جواب دے دیا کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں میاں جواب دینے کی بات تو بہت دور کی ہے, ان کے سامنے اف بھی مت کرنا, یعنی چہرے پر بل بھی نہ آئے, بھوے بھی نہ سکڑے, ماتھے میں شکن بھی نہ آئے. یہ قرآن مجید کا اسلوب ہے اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں سے اور اس کے والدین کے متعلق ارشاد فرما رہے ہیں. وَلَا تَقُلْ لَهُمَا اف, ان کو اف بھی مت کرنا. وَلَا تَنْهَرْهُمَا, اور ان کو جھڑکنا بھی مت. وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا, اور جب بھی ان سے گفتگو کرنا بڑی ادب کے ساتھ, بڑی نیاز مندی کے ساتھ ان کے سامنے گفتگو کرنا. وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ, اور اپنے بازوؤں کو یعنی اپنے آپ کو ان کے آگے بالکل جھکا دینا, اس کا مطلب یہ کہا جائے گا کہ ان کے جی میں جی ملا دیا جائے,
जिसे कहते हैं जी हुजूरी करना, अपने माँ बाप के साथ हमें यही करना है। वफ़िर लहुमा जनाहज़्ज़ुल्ल मिनर रहमा, और जी में जी हुजूरी तो करनी ही करनी है, ऐसा भी ना हो तो हम ये कहते हैं हाँ चलिए ठीक है आपने कह दिया माँ, जी नहीं मिनर रहमा रहमत के साथ, भनक ये न लगने पाए कि आपके दिल में उनके सिलसिले में कोई बुराई है, आपका दिल नहीं चाह रहा है, जी नहीं मिनर रहमा। और यहाँ तक तो दुनिया में करना है, और फिर उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला से क्या करना है, फरमा रहे वक़ुर रब्बिर हमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, ये दुनिया में उनके साथ सुलूक करना है और आखिरत में, और आखिरत के लिए अपनी आखिरत के लिए भी और अपने वालिदैन की आखिरत के लिए भी अल्लाह तबारक व तआला से ये कहना है। ये अल्लाह तबारक व तआला ने मांगने के लिए बता दिया, तुम क्या कहोगे तुम्हें क्या पता है, मांगने को भी हमें फरमा दिया और मांगने का ढंग भी बदला दिया, मांगने को भी हमें फरमा दिया और मांगने का ढंग भी बदला दिया, बल्कि मज़मून और एक दरख्वास्त का मेरे आका ने हमें सिखला दिया। आप फरमा रहे वक़ुर रब्बिर हमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, अपनी ज़बान से ये कहना है अल्लाह हमारे वालिदैन पर रहम कीजिए। रहमत के कई दर्जे होते हैं, कहेंगे मुझे क्या पता, मुझे इतना पता है कमा रब्बयानी सगीरा, कमा रब्बयानी सगीरा, बचपन में जैसा कि उन्होंने मेरे साथ रहमत का मामला किया था। वालिदैन माँ और बाप दुनिया में सिर्फ अकेली और तन्हा वो ज़ात है जो बच्चे के लिए ये चाहती है इसे कुछ ना होने पाए, बने हम अपनी जान लुटा दें, अपना माल लुटा दें, माँ बाप से बढ़कर इस दुनिया में न कोई है न हो सकता है। अच्छा फिर माँ बाप के साथ बच्चे भी यही काम करते हैं, साफ साफ झूठ है ये। अगर ये होता तो अल्लाह तबारक व तआला इसके आगे और बात कहते, लेकिन हमारा मामला ये है वालिदैन के मामले के बिल्कुल बरखिलाफ। हम बचपन में हो छोटी सी उम्र हो, डॉक्टर ने ये कह दिया कि अब ये बचेगा नहीं, वालिदैन परेशान है, जगह जगह जा रहे हैं, लोगों से दुआएं करवा रहे हैं, कोई दर ऐसा नहीं है जिस दर पर गए ना हो और ये ना कहा हो आप अल्लाह तबारक व तआला के करीब हैं, आप नेक हैं, आप हमारे बच्चे के लिए दुआ कीजिएगा। किसी ने कहिए कह दिया दुनिया में अब काम नहीं चलता, लखनऊ में काम नहीं चलता, दिल्ली में काम नहीं चलता, जाओ चले जाओ उम्रे पर चले जाओ और काबे का गिलाफ पकड़ करके अल्लाह तबारक व तआला से मांगोगे, अल्लाह ज़रूर कबूल करेगा। माँ बाप बेताब हैं, परेशान हाल हैं, काबे का दर पकड़ने के लिए चले गए कोसों दूर, और वहाँ जा कर के हमारी ज़िंदगी के लिए दुआएं मांग रहे हैं और ये कह रहे हैं अल्लाह हमारे बच्चे को और हमारी बच्ची को नई ज़िंदगी दे दीजिए। लेकिन यही माँ बाप जब बुढ़ापे की उम्र को पहुँच जाते हैं, बोल नहीं पाते हैं, इस्तिंजा अपना नहीं कर पाते हैं, बिस्तर पर पखाना भी हो रहा है, पेशाब भी हो रहा है, और बच्चे क्या कह रहे हैं, बोले साहब अब बहुत परेशान हो गए हैं, अब माँ बाप की तकलीफ़ देखी नहीं जाती, हमारे बाप तड़प रहे हैं, मुझे देखा नहीं जाता। अब दिल ये कहता है, कैसे कहें, दिल ये कहता है अल्लाह इनको अपने पास बुला लीजिए। अल्लाहु अकबर, आपने कहा कैसे, माँ बाप ने तो ये कहा था अल्लाह हमारी जान चली जाए, हमारा बाप हमारा बच्चा बच जाए। बच्चों का मामला बिल्कुल बरखिलाफ, ये कह रहे हैं अब देखा नहीं जाता, मियाँ झूठ कहते हो, तुम्हें तकलीफ़ होती है उनका बहाना साफ करने में, तुम्हें तकलीफ़ होती है उनकी बात का जवाब देने में। आज भी यही मामला है, कल रात में बच्ची हमारी छोटी सी है, हर एक चीज़ पूछ रही है, अब्बा ये क्या है, बेटा ये पेंसिल है, अब्बा ये क्या है, बेटा ये दफ्ती है, अब्बा ये क्या है, बेटा ये बटन है, अब्बा ये क्या है, ये कपड़े हैं, और फिर जवाब में भी ये कह रही है। यहाँ पर दो मसले साफ वाज़े होते हैं, काश हम अपने वालिदैन को, अपने बड़ों को और उन बच्चों को जो माँ बाप बन रहे हैं उनको समझ में आ सके ये बात। इसमें दो पहलू निकलते हैं, एक पहलू तो ये निकलता है बच्चा जब पूछ रहा है बाप जवाब दे रहा है, यही बाप जब बूढ़ा हो जाता है तो बच्चा बाप पूछता है ये जो शख्स आया है ये कौन है, जो मिलने आया है ये कौन है, बच्चा ये कहता है ये पड़ोसी हैं। फिर थोड़ी देर के बाद वो भूल गया, कहने लगा ये जो बैठे हैं ये कौन है, अभी तो बताया था ये पड़ोसी हैं। फिर पूछा अच्छा ये कौन है, कहने ये चाचा आए हैं। तीन चार बार जवाब देने के बाद बच्चा ये कहता है अभी तो बताया है आपको, लेकिन बाप
बचपन में जब बच्चा छोटा होता है हर चीज़ का जवाब दे रहा है, लेकिन मामला क्या हुआ, मामला ये हुआ हमने माँ बाप का मकाम समझा नहीं और ना समझा और अपनी आखिरत तबाह बर्बाद कर दी और इसी हाल में हमारी माँ और हमारे बाप दुनिया से रुखसत हो गए और अपनी आखिरत को हम बचा ना सके। यही जुमले कहे थे सरकारे दो आलम फ़ख्र कायनात ताजदार मदीना साकी कौसर फातह आज़म जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मिंबर पर तशरीफ़ ला रहे थे, मिंबर पर कदम रख रहे थे। ये वो मिंबर है जो जन्नत की एक ज़मीन है, वहाँ पर सरकार दो आलम कदम ये रख रहे हैं और फरिश्ता पर दुआ कर रहा है। क्या कह रहा है, जो शख्स अपने वालिदैन को बुढ़ापे को उम्र को पाए और अपनी आखिरत बना ना सके, अल्लाह उस पर रहम न करे, उसको बर्बाद कर दे। इमामुल अव्वलीन वल आखरीन जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बद्दुआ पर आमीन कहा था। अंदाज़ा लगाइए, हमने अपने वालिदैन के साथ यही एहसान का सुलूक किया है, कहेंगे मियाँ ये और लोगों की बात होती तो कहा जाता, ये कुरान का फ़ैसला है, ये कुरान के अहकामात हैं, ये कुरान मुनज़्ज़ल मिन अल्लाह है, बल्कि हम ये कहें कि ये अल्लाह तबारक व तआला ने जुमले कहे हैं, ये अल्लाह तबारक व तआला के अल्फाज हैं। और बरसों फ़लासफा की चुनाव चुनी रही, बरसों फ़लासफा की चुनाव चुनी रही, लेकिन खुदा की बात जहाँ थी वहीं रही। ला तब्दील अली कलिमातिल्लाह, उसके अल्फाज में न तब्दीली हुई है न हो सकती है, उसके अल्फाज बदलते नहीं। फिर दूसरा जुमला, इस जुमले से ये बात समझ में आई, जो बच्चे जो वालिदैन अपने बच्चों को बचपन में मोबाइल दे देते हैं या फिर टीवी का रिमोट दे देते हैं और वो बच्चे रिमोट के ज़रिए से कार्टून देख रहे हैं, हम ये नहीं कहते ये जायज़ है ना जायज़ है, हमारी इतनी औकात नहीं ना भी इतने पढ़े लिखे हैं, हम तो यहाँ पर दुनिया की बात करने बैठे हैं ताकि हमारी दुनिया संवर जाए। और अब दुनिया संवर जाएगी, दुनिया हमारी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े पर आ जाएगी, आखिरत तो अपने आप कामयाब हो जाएगी। जो बच्चे ज़्यादातर वक्त अपना मोबाइल पर गुजारते हैं, कार्टून में गुजार रहे हैं, चाहे कोई भी चीज़ देख रहे हैं, उन बच्चों को बोलना नहीं आता। एक उम्र गुजर जाती है, 3 साल हो गए, बच्चा बोल नहीं पा रहा है, कहेंगे प्रैक्टिस नहीं हुई। कहेंगे कैसे प्रैक्टिस होती है, जब हमारी बच्ची हमसे ये कह रही थी अब्बा ये क्या है, हम उससे जवाब दे रहे थे बेटा ये पेंसिल है, फौरन जवाब ये देती थी ये पेंसिल है। फिर उसने पूछा अब्बा ये क्या है, हमने कहा ये बटन है, कहने की ये बटन है। फिर उसने हमसे पूछा अब्बा ये क्या है, हमने कहा ये दफ्ती है। फिर उसने जवाब में ये कहा ये दफ्ती है। वो चीज़ सीख रही है और सीख करके उसको अदा कर रही है, इसे कहते हैं मश्क करना। जो बच्चे देखता तो जान रहे हैं, लोगों को गुफ्तगू करते हुए सुन तो रहे हैं लेकिन बोल नहीं पा रहे हैं, और मोबाइल में यही होता है, बच्चे देख तो रहे होते हैं, बच्चे ने ये देखा कि इस कार्टून ने यहाँ पर ये जवाब दिया लेकिन उस बच्चे ने प्रैक्टिस नहीं की, तो उस बच्चे को बोलना नहीं आएगा। क्योंकि और ना समझ में आए, हम जब स्कूल में अपने बच्चे का दाखिला कराते हैं तो वहाँ पर इंग्लिश में सिखाया जाता है व्हाट इज़ योर नेम, आपका नाम क्या है। इस जवाब में हम क्या कहेंगे, कोई हमसे ये पूछे आपका नाम क्या है, हम ये कहते हैं मेरा नाम यामीन नदवी है, मेरा नाम मोहम्मद यामीन है। लेकिन स्कूल में ये नहीं सिखाया जाता, क्योंकि स्कूल में ये सिखाया जाता है व्हाट इज़ योर नेम, जवाब इसका क्या है, माय नेम इज़ खालिद, क्योंकि माय नेम इज़ का क्या ताल्लुक़ है, ताकि बच्चे को बोलना आए, बच्चे के दिल से डर निकल जाए और उसके ज़बान पर ये जुमले बैठ जाए, जबकि जवाब उसका ये होना चाहिए खालिद। क्या ज़रूरत है माय नेम इज़ लगाने की, क्योंकि इसलिए लगाया जाता है ताकि बच्चे का दिल डर से निकल जाए और बच्चे का डर दिल से निकल जाए और वो गुफ्तगू करने का सलीका आज उसको आ जाए। और जो बच्चे वक्त अपना मोबाइल पर गुजारते हैं उन्हें देखना तो आ गया, वो समझ तो रहे हैं बच्चे सामने वाले ने क्या कहा, जवाब समझ में आ रहा है, लेकिन गुफ्तगू नहीं हो पा रही है, बोल नहीं पा रहे हैं, हम ये कह रहे हैं इन्हें बोलना नहीं आया, इन्हें दवा दी जाए। मियाँ दवा तो बहुत दूर की बात है, आपने पहले ही उसके हाथ में जहर दे दिया है, ये बोल नहीं सकेगा, एक लंबी उम्र गुजर जाएगी, जब तक ये प्रैक्टिस नहीं करेगा ये बोल नहीं सकेगा। तो मैं अर्ज़ कर रहा था इमामुल अव्वलीन वल आखरीन जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आप ये भी कहिए वक़ुर रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा,
ऐ अल्लाह हमारे वालिदैन पर रहम कीजिए, जैसा कि बचपन में इन्हीं ने मेरे साथ रहमत का मामला किया था, अपनी जान को खतरे में डाल दिया था, अपने माल को लुटा दिया था, सिर्फ इस वजह से कि हमारी बच्ची की जान बच जाए, सिर्फ इस वजह से कि हमारे बच्चे की उम्र लंबी हो जाए। रब्बुकुम आलमु बिमा फी नुफूसिकुम, इतनी ज़्यादा वजाहत कहाँ मिलेगी। हम ये कहते हैं हाँ माँ बाप का एहसान कहा है, माँ बाप ने हमें पैदा किया, हमें उनका अदब करना है। कुरान मजीद एक एक बात वजाहत के साथ कर रहा है, इतनी वजाहत किसी चीज़ की नहीं हुई है। क्या कह रहा है? रब्बुकुम आलमु बिमा फी नुफूसिकुम, अल्लाह तबारक व तआला जानता है जो तुम्हारे दिल में है। क्या मतलब? हम जानते हैं आप मोहब्बत में उनकी जी में हुजूरी कर रहे हैं, या फिर आपके दिल में पहले से बुख बैठा हुआ है, आप पहले से माँ बाप से जले भुने बैठे हुए हैं, सिर्फ ये कह रहे हैं हाँ हाँ जो आपने कहा वही होगा। बाद में लोगों से आकर के ये कह रहे हैं देखो करना वही जो हमने कहा है। अरे यार वो बड़ी ज़ईफ़ आदमी, उन्हें क्या पता कौन वो शादी भी हमें जा रहे हैं, कौन मेहमान उनके सामने आ रहा है, जो हम कह रहे हैं वो करो। पैसा मेरा है, माल मेरा है, मेहनत हमने की है। पूछे इमामुल अव्वलीन वल आखरीन, सरकार है दो आलम, फ़ख्र कायनात, ताजदार मदीना, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आप फरमाने लगे कि तुम्हारा माल है, ये भी तुम्हारे माँ बाप का माल है। ए अल्लाह के रसूल, मेहनत हमने की है, जान हमने खपाई है, हमने अपनी जान को निछावर कर दिया है, तब जाकर के ये दिरहम और दिनार हमारे हाथ में आए हैं, तब जाकर के ये डॉलर हमारे हाथ में आए, तब जाकर के हमारा बैंक बैलेंस बना है। आप कह रहे हैं ये माल भी तुम्हारा नहीं है, तुम्हारे माँ बाप का है। कितनी अहम बात है, ये इमामुल अव्वलीन वल आखरीन ने बात कही। कुरान कह रहा है रब्बुकुम आलमु बिमा फी नुफूसिकुम, अल्लाह जानता है कि तुम्हारे दिल में है। इन तकूनु सालिहीन, अगर तुम वाकई नियाजमंदी के साथ ये सारे काम करोगे, फ़इन्नहु कानल अव्वाबीन गफूरा, तो अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारी मग़फ़िरत दुनिया में ही फरमा देगा। ये कुरान मजीद की एक छोटी सी आयत है, इसमें बड़े नुक्ते निकलते हैं, काश हमें समझ में आ जाए। लेकिन मामला ये है, ये तो कुरान मजीद की आयत है। पूछे सरकार दो आलम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इमामुल अव्वलीन वल आखरीन के सिर्फ अल्फाज, आप फरमाने लगे रिदल्लाहि फी रिदल वालिदैन व सखतुल्लाहि फी सखतिल वालिदैन, तुम्हारे माँ बाप की रजामंदी में अल्लाह की रजामंदी है, और तुम्हारे माँ बाप की नाराज़गी में अल्लाह की नाराज़गी है। कौन कह रहा है? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं। और क्या इरशाद फरमाया? अलवालिदु औसतु अबवाबिल जन्नत फइन शित फहफज व इन शित फदय, तुम्हारा बाप कैसा भी हो जो तुम्हारे लिए जन्नत का एक दरमियानी हिस्सा है, चाहो तो उसका अदब करके उस दरवाज़े को महफूज रखो, चाहो तो उसके सामने ज़बान दराज करके उस जन्नत के दरवाज़े को बर्बाद कर दो। और यह भी इरशाद फरमाया अल जन्नतु तहता दामिल उम्महात, जन्नत माओं के कदमों के नीचे है। माँ भले कैसी है, नमाज पढ़ती हो या ना पढ़ती हो, माँ जितनी बुरी है फिर भी हमारी जन्नत उसी माँ के कदमों के नीचे है। बाप जितना ही बुरा हो, चाहे वो सूद खोर हो, चाहे वो हराम खोर हो, कैसा भी हो, बाप के लिए जन्नत का दरवाज़ा उसके अलावा और कोई नहीं है। ये तो कुरान मजीद की आयत है, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। ज़रा सा और मदारिब अगर खंगालते हैं तो नज़र ये आता है, अल्लाह तबारक व तआला ने मूसा अलैहिस्सलाम से क्या कहा पता है? अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाया या मूसा वक़िर वालिदैक, या मूसा वक़िर वालिदैक, अपने वालिदैन की तआज़ीम करना, तकरीम करना, अदब करना। क्यों? फ़इन्नहु मन वक़्र वालिदैन मददतु फ़ी उम्रिही व वहबतु लहू वलदन यबिरहू, जो अपने वालिदैन की तआज़ीम करेगा अल्लाह तबारक व तआला उसकी उम्र में बरकत अता फरमा देंगे। व वहबतु लहू वलदन यबिरहू, और उसको ऐसी औलादों से नवाज देंगे जो खुद उसकी तआज़ीम करेगी। व मन अक़्क़ वालिदैन, ये अल्लाह तबारक व तआला मूसा अलैहिस्सलाम से कह रहे हैं, व मन अक़्क़ वालिदैन क़स्सरतु उम्रहू, जो अपने वालिदैन की नाफरमानी करेगा अल्लाह उसकी उम्र को कम कर देंगे, उसको जल्दी दुनिया से उठा लेंगे, वो दुनिया में ज़्यादा इबादतें नहीं कर सकेगा। और वहबतु लहू वलदन यौक़ुहू, और उसको ऐसी औलादों से नवाजेंगे जो खुद उसकी तआज़ीम नहीं करेगी, उसकी तकरीम नहीं करेगी, बल्कि उसको गालियाँ देंगी। और पूछे किसी से क्या कहा लोगों ने? क़रातु फ़ित्तौरात, मैंने तौरात में पढ़ा है। कहेंगे क्या पढ़ा है आपने? कहेंगे मैंने तौरात में ये पढ़ा है, मैं यज़रिब अबाहु युक्तल, अल्लाहु अकबर,
हम होते कौन है फैसला करने वाले, हमारी मुंह में इतनी बड़ी जबान नहीं है, हमारे मुंह में बत्ती दाग नहीं है। ये अल्लाह तबारक व तआला ने वालिदैन की तादीन के सिलसिले में कुरान मजीद ने भी इरशाद फरमाया, इमामुल अव्वलीन वल आखरीन ने भी इरशाद फरमाया, और पिछले मदाहिब ने भी क्या कहा, मन यज़रिब अबाहु युख्तल, जो अपने वालिदैन को मारे। अल्लाह अकबर, हम अपने माँ बाप पर हाथ उठा देते हैं, हम होंगे बड़े आलिम अपने घर के होंगे, लेकिन हमारी नज़र अल्लाह तबारक व हमारी औकात अल्लाह तबारक व ताला के नज़दीक एक कौड़ी की भी नहीं है। क्या फरमाया, मैं यज़रिब अबाहु युख्तल, जो अपने वालिदैन पर हाथ उठाए, जो अपने वालिदैन को मारे, जो अपने वालिद को मारे, उसकी सज़ा क्या होगी, खाने में नाम लिखा दिया जाए, 3 दिन जेल में रख दिया जाए, जी नहीं, ये सज़ा नहीं, युख्तल, उसे कत्ल कर दिया जाएगा। अल्लाह पर, और आगे इरशाद फरमाइए, अला मन सक्का वालिदहु अर्रजम, जो अपने वालिदैन को थप्पड़ मारे, जो अपने बाप पर हाथ उठाए, लोग हाथ नहीं उठाते हैं, ईमान वाले हाथ उठा देते हैं, दीनदार हैं फिर भी हाथ उठा रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला तमाम ईमान वालों को इसे महफूज रखे। अला मन सक्का वालिदहु अर्रजम, जो अपने वालिद पर हाथ उठाए, उसकी सज़ा क्या है, उसे ज़मीन में धंसा दिया जाए और उसका सर छोड़ दिया जाए, और तमाम के तमाम लोग उसको पत्थर मारते रहें, यहाँ तक कि वो दुनिया से रुखसत हो जाए, इससे बड़ी सज़ा क्या होगी। ये सज़ा कौन मुतय्यन कर रहा है, ये दौर का हाकिम मुतय्यन नहीं कर रहा है, ये प्रधानमंत्री नहीं कर रहा है, ये अल्लाह तबारक व तआला ने फैसला कर दिया है। और आज हमारे नज़र में हमारे वालिदैन का यही मकाम है, काश हम अपने माँ बाप के मकाम को समझ सकें। वालिद मोहतरम का मकाम क्या है, जिस शख्स ने अपनी ज़िंदगी हमारे लिए निछावर कर दी, दुनिया से रुखसत हो गया, सिर्फ इस वजह से कि हमारे बाबा हमारा बच्चा ज़िंदा रह जाए, हमने उसकी कदर नहीं की। अल्लाह तबारक व तआला तमाम ईमान वालों को इन बातों को समझने की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।